अभी हम थैलेनिया सेंटर पर मौजूद है यहाँ का हमने विजिट किया तो बहुत सारे पेशेंट हमने यहाँ देखे तो पता चला कि जो वो डे बाये इंक्रीज होता जा रहा है और बड़े रिक्वायरमेंट थैले के पेशेंट्स को भी है డెబ్బై ఎనిమిదవ స్వాతంత్ర్య దినోత్సవం పురస్కరించుకొని తలసేమియా సికిల్సేల్ వ్యాధిగ్రస్తుల కోసం గరీబ్ నవా ఫౌండేషన్ ఆధ్వర్యంలో నఫా ఫంక్షన్ హాల్లో తీగల్కుంటా హైదరాబాద్లో పద్దెనిమిది ఆగస్టు రెండు వేల ఇరవై నాలుగున ఉదయం పది గంటల నుండి సాయంత్రం ఐదు గంటల వరకు మెగా రక్తదాన శిబిరం ఏర్పాటు చేసినట్లు ఎన్జీఆర్ఎఫ్ నిర్వాహకులు తెలిపారు ఈ సందర్భంగా ఫౌండేషన్ నిర్వాహకులు మాట్లాడుతూ తలసేమియా సెల్ వ్యాధిగ్రస్తులైన పిల్లలకు ప్రతి పదిహేను రోజులకు ఒకసారి రక్తం ఎక్కించవలసి వస్తుందని లేనిచో ప్రాణాలకు ప్రమాదం కలుగుతుందని రక్త కొరతతో చాలామంది మృత్యువత పడుతున్నారని తెలిపారు తలసేమియా రోగులకు రక్తం అందించడానికి తమ వంతుగా మెగా రక్తదాన శిబిరం ఏర్పాటు చేశామని యువతి

यानी इन्हें कही न कहीं ना कहीं ब्लड की जरूरत होती है हम उन लोगों से बात कर रहे हैं कि जिन्हें ब्लड की रिक्वायरमेंट कभी ना कभी कहीं ना कहीं होती है वो अप्रोच करते हैं अब अगर ये थर्टी को आप ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से देखें तो तकरीबन एक घंटे में पंद्रह के आसपास की एक तादाद है जो यानी हर घंटे एक हजारों की तादाद में लोगों को ब्लड की डिमांड है अब जाहिर है ये ब्लड डोनेट किए बगैर हमारे ब्लड बैंक में पहुंच भी नहीं सकते जिस तरह से लोग ब्लड डोनेट करते हैं उसी तरह से ब्लड की जो है वो इफिशियंसी बढ़ती जा रही है ब्लड डिफिशियंसी के कारण कई हो सकते हैं जैसे थैलेसीमिया पेशेंट हो कैंसर पेशेंट हो या यूँ कहें कि कोई सीवियर एक्सीडेंट हो या कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई और वहाँ ब्लड की जो है रिक्वायरमेंट पेश आई तो ब्लड का जो कनेक्टिविटी है या ब्लड की डिफिशियंसी को कवर करना आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा मस्ट हो चुका है बहुत ज़्यादा जरूरी हो चुका है वजह है कि आपका अपना वेलफेयर भी गरीब नवाज रिलीफ फाउंडेशन यानी जी एन आर एफ जो है वो ब्लड डोनेशन कैंप ऑर्गेनाइज कर रहा है और उसका बेसिक मोटिव भी यही है कि इस तरह के रिक्वायरमेंट को हम फुलफिल कर सके और हम ब्लड डोनेट करके हमारे आने वाले माशरे को आने वाले लोगों को अच्छी जिंदगी प्रोवाइड कर सके याद रखिए आपका डोनेट किया हुआ एक एक ब्लड पाउच या एक ब्लड बैग तीन इंसानी जिंदगियों को जो है वो फायदा पहुंचा सकता है फाउंडेशन जो है वो आपके तेलंगाना स्टेट में बल्कि पूरे हिंदुस्तान में ही है, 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 है और इस ब्लड को जो है वो अलग अलग तरीके से चीजों को प्रमोट कर रहा है हमारे तेलंगाना स्टेट में अभी आने वाली पंद्रह अगस्त को करीमनगर में एक ब्लड डोनेशन कैंप होने जा रहा है और साथ ही साथ अठारह तारीख को जो है वो नफा फंक्शन हॉल हैदराबाद सिटी नफा फंक्शन हॉल में जो है वो ब्लड डोनेशन कैंप जो है वो ऑर्गेनाइज किया जा रहा है सो आई रिक्वेस्ट यू ऑल जिन तक ये वीडियो पहुंची है बिलखुसूस यंगस्टर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज डोनेट योर ब्लड एंड सेव लाइफ एज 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 मच एज, एज पॉसिबल okay.